जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल में जिसका नाम है योर फार्मासिस्ट। मैं हूं आपका दोस्त एंड होस्ट कमलेश। आप सभी का मैं स्वागत करता हूं दोस्तों। चलिए दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे आईबी फ्लो एस इनहेलर के बारे में, जैसा कि आप फिगर में देख पा रहे होंगे दोस्तों। और इस वीडियो में हम लोग जानेंगे इसके केमिकल कंपोजिशन के, मोड ऑफ एक्शन, यूजेस, साइड इफेक्ट्स के बारे में। और वीडियो का लास्ट में जरूर देखिएगा दोस्तों कि आईबी फ्लो एस और किन किन नामों से विथ सेम कंपोजिशन के साथ आपको मार्केट में मिलेगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं दोस्तों। सबसे पहले जानते हैं केमिकल कंपोजिशन के बारे में। जैसा कि आप अपने फोन पर स्क्रीन पर देख पा रहे हैं दोस्तों, जो पहला ड्रग जिसका नाम है फ्लूटिकासोन प्रोपियोनेट IP 250 माइक्रोग्राम है दोस्तों। और जो दूसरे ड्रग जिसका नाम है सल्मेट्रोल जीनोफोएट IP 25 माइक्रोग्राम है दोस्तों। बात करें दोस्तों कंपनी की, जैसे इंडिया बुल्स फार्मास्यूटिकल कंपनी है। और नंबर ऑफ डोजेस की बात करें, कितनी डोज है, तो 240 डोज है दोस्तों। और ये शेड्यूल H के ड्रग है, तो कृपया आप डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन को सेल्फ मेडिकेशन ना करें। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसके यूजेस के। तो और इसके साथ में हम लोग इसका मोड ऑफ एक्शन जान लेंगे दोस्तों। मान लें इसका यूजेस दोस्तों हम लोग करते हैं अस्थमा में और COPD में। इसे करते हैं हम लोग क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज में हम लोग करते हैं दोस्तों। और चलिए दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ जल्दी से कि अस्थमा और COPD क्या होता है दोस्तों, और यह कैसे काम करता है हमारा ड्रग उन पर। चलो, जैसे कि आप फिगर में देख पा रहे हो दोस्तों, ये रहा हमारा अस्थमा और ये रहा COPD दोस्तों। ये रहा COPD। अस्थमा में क्या होता है दोस्तों, जैसे कि आप फिगर में देख पा रहे होंगे, इसका रेडियस डिक्रीज हो जाता है। जो कि नॉर्मल एल्यूलाई है दोस्तों, इसका रेडियस डिक्रीज हो जाता है, जिसके हम लोग अमाउंट ऑफ एयर है दोस्तों डिक्रीज हो जाता है, जिससे अस्थमा जनरेट हो जाता है दोस्तों। बात करें COPD की दोस्तों, तो COPD जैसे कि आप देख रहे हैं, ये एल्यूलाई है दोस्तों, जो कि स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ लंग्स कहते हैं दोस्तों। जो इसका एयर फ्लो का जो दोस्तों जो रेडियस है वो डिक्रीज हो जाता है, वो डिक्रीज हो जाता है। और जो हमारा जो एल्यूलाई का दोस्तों जो सैक है, ये जो एचबल एरिया है, जो CO2 O2 जो एक्सचेंज करने के जो दोस्तों इफिकेसी है ना, वो COPD में घट जाता है। रेडियस के साथ ही जो इसका इफिकेसी मतलब जो क्षमता है इसके चेंज करने की, वो घट जाता है, जिसके कारण COPD होता है। तो दोस्तों बात करें सिम्टम्स की, इसमें कफ यानी खांसी बहुत ज़्यादा आता है दोस्तों। दोनों केस में, यहाँ पे आपको अस्थमा हो या COPD हो, दोनों केस में आपको खांसी आती है। विजिंग यानी छींक भी आती है बहुत, उसके साथ म्यूकस भी आता है कभी कभी। और वीकनेस मतलब पेशेंट कमजोर फील करता है। नाइट में तो बहुत ज़्यादा कफ आता है, और हेडेक, एलर्जी और सांस लेने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत महसूस करता है दोस्तों। तो दोस्तों बात करते हैं ड्रग की, कि यह ड्रग अस्थमा और COPD कैसे ट्रीट करता है। चलिए इसके मोड ऑफ एक्शन के बारे में जानते हैं। चलिए बात करें, सबसे पहले जो ड्रग है जिसका नाम है सल्मेट्रोल। सल्मेट्रोल दोस्तों एक प्रकार का ब्रोंकोडायलाइटर है। तो जो ये अस्थमा पेशेंट है ना, अस्थमेटिक जो ब्रोंकाई दोस्तों, ब्रोंकोडायलाइटर मतलब इसको डायलेट करके इसका रेडियस इंक्रीज कर देता है। इसका रेडियस इंक्रीज होगा दोस्तों, तो जो अमाउंट ऑफ एयर है वो भी इंक्रीज हो जाएगा, जिससे कारण से जो उसकी जो श्वसन नॉर्मल हो जाएगी, और जो अस्थमा जो सिम्टम्स से तुरंत ही रिलीफ पहुंचेगा दोस्तों। उसी तरह यह भी दोस्तों, जो जो एयर फ्लो का रेडियस है ना दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, इसका बहुत ही लो है, इसका हाई है। तो यह दोस्तों ये इसका एयर फ्लो का रेडियस इंक्रीज कर देता है, और जो इसका इफिकेसी है उसको काफ़ी इम्प्रूव करता है, मतलब इफिकेसी में इम्प्रूवमेंट लाता है, जिसके कारण जो COPD को भी ट्रीट करता है। चलिए दोस्तों बात करें जो दूसरी ड्रग जिसका नाम है फ्लूटिकासोन प्रोपियोनेट। ये दोस्तों एक प्रकार का कार्टिकॉइड ड्रग है दोस्तों, जो कि पोटेंट एंटी इंफ्लेमेटरी ड्रग है दोस्तों, या फिर एलर्जिक या फिर नॉन एलर्जिक। जैसे कि आप देख रहे हैं ये दोस्तों स्वेलिंग है, तो इस स्वेलिंग को भी इंक्रीज कर देता है। और जो अमाउंट ऑफ म्यूकस है, या फिर एलर्जी के कारण जो जनरेट होता है म्यूकस, उसको भी डिक्रीज कर देता है। तो यह कंप्लीटली नॉर्मल ब्रोंकाई की तरह एक्ट करने लगेगा, जिसके कारण अस्थमेटिक पेशेंट्स को तुरंत ही रिलीफ पहुंचेगा। उसी तरह यह दोस्तों जो हमारा जो इन्फ्लामेशन हुआ है, जो कंस्ट्रक्शन हुआ है मसल्स में, उसको जो किसी भी एलर्जिक रिएक्शन कारण, तो वो तुरंत ही उसको नॉर्मल कर देता है। और उसी तरह जो इसी केस में भी थोड़ा बहुत इम्प्रूवमेंट लाता है। तो समझ लें ओवरऑल बात करें दोस्तों,
तो यह दोस्तों बात करते हैं जो यह नॉर्मल ब्रोंकाई की तरह, मतलब ये ड्रग का ऐसा कॉम्बिनेशन है दोस्तों कि यह नॉर्मल ब्रोंकाई मतलब पेशेंट में जितने भी सिम्टम्स होते हैं अस्थमा या सीओपीडी के, उससे आपको तुरंत ही रिलीफ मिलेगा दोस्तों। और दोस्तों यह इनहेलर है, मतलब आपको कोई टैबलेट नहीं है कि आप पहले खाएंगे तो पेट में जाके डिजॉल्व होगी तब एब्जॉर्ब होगी। यह दोस्तों इनहेलर है, यह डायरेक्ट हमारे लंग्स में जाती है और तुरंत ही इंस्टेंट एक्ट करती है। तो इसलिए जो इसका इफेक्ट है दोस्तों विद इन 20 मिनट्स आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले दोस्तों, क्योंकि मैं डेली मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो आप सभी के लिए लाता रहता हूँ। चलिए दोस्तों, यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।